आहिस्ता ज़िंदगी एक कविता सुनाते हैं। आहिस्ता चल ज़िंदगी अभी कई कर चुकाना बाकी है। आहिस्ता चल ज़िंदगी अभी कई कर चुकाना बाकी है। कुछ दर्द मिटाना बाकी है, कुछ फ़र्ज निभाना बाकी है। रफ्तार में तेरे चलने से कुछ रूठ गए कुछ छूट गए, और रूठों को मनाना बाकी है, रोतों को हंसाना बाकी है। कुछ रिश्ते बनकर टूट गए, कुछ जुड़ते जुड़ते छूट गए, उन टूटे छूटे रिश्तों के जख्मों को मिटाना बाकी है। कुछ हसरतें अभी अधूरी हैं, कुछ काम भी और ज़रूरी हैं। जीवन की उलझ पहेली को पूरा सुलझाना बाकी है। जब सांसों को थम जाना फिर क्या खोना क्या पाना है, पर मन के जिद्दी बच्चे को यह बात बताना बाकी है। आहिस्ता चल ज़िंदगी अभी कई कर चुकाना बाकी है। कुछ दर्द मिटाना बाकी है, कुछ फ़र्ज निभाना बाकी है। कुछ दर्द मिटाना बाकी है, कुछ फ़र्ज निभाना बाकी है। एक कविता सुनाते हैं। कोशिश कर हल निकलेगा, कोशिश कर हल निकलेगा, आज नहीं तो कल निकलेगा। कोशिश कर हल निकलेगा, आज नहीं तो कल निकलेगा। अर्जुन के तीर सा सद मरुस्थल से भी जल निकलेगा। अर्जुन के तीर सा सद मरुस्थल से भी जल निकलेगा। मेहनत कर पौधों को पानी दे, बंजर ज़मीन से भी फल निकलेगा। कितनी गहराई है सकारात्मक। मेहनत कर पौधों को पानी दे, बंजर ज़मीन से भी फल निकलेगा। और ताकत जुटा हिम्मत को आग दे, फौलाद का भी बल निकलेगा। जिंदा रख दिल में उम्मीदों को, गरल के समुंदर से भी गंगा जल निकलेगा। और कोशिशें जारी रख कुछ कर गुजरने की, जो है आज थमा सा चल निकलेगा। कभी ना कहो कि अपने दिन खराब हैं, समझ लो कि हम कांटों से घिर गए गुलाब हैं। रखो हौसला वो मंजर भी आएगा। और प्यासे के पास चलकर समुंदर भी आएगा। थक कर ना बैठो ये मंजिल के मुसाफिर। मंजिल भी मिलेगी और जीने का मज़ा भी आएगा। दिल को छू लेने वाली बात सुनाते हैं कविता के माध्यम से। एक दिन हम जुदा हो जाएंगे, ना जाने कहाँ खो जाएंगे। एक दिन हम जुदा हो जाएंगे, ना जाने कहाँ खो जाएंगे। तुम लाख पुकारोगे हमको, पर लौट कर हम ना आएंगे। थक हार के दिन के कामों से जब रात को सोने जाओगे, जब देखोगे अपने फ़ोन को पैगाम मेरा ना पाओगे। तब याद तुम्हें हम आएंगे पर लौट के ना आ पाएंगे। एक रोज़ ये रिश्ता छूटेगा, फिर कोई न हमसे रूठेगा। पर हम ना आँखें खोलेंगे, तुमसे कभी न बोलेंगे। आखिर उस दिन तुम रो दोगे, ये दोस्त तुम मुझे खो दोगे।
ये दोस्त तुम मुझे खो दोगे। मौत ज़िंदगी से कितनी बेहतर है, ये कविता है, दर्द बयां किया है कवि ने। जिंदा थे तो किसी ने पास बिठाया नहीं, जिंदा थे तो किसी ने पास बिठाया नहीं, अब खुद मेरे चारों ओर बैठे जा रहे हैं, अब खुद मेरे चारों ओर बैठे जा रहे हैं। पहले कभी किसी ने मेरा हाल ना पूछा, पहले कभी किसी ने मेरा हाल ना पूछा, अब सभी आंसू बहाए जा रहे हैं, अब सभी आंसू बहाए जा रहे हैं। एक रूमाल भी भेंट नहीं किया जब हम जिंदा थे, एक रूमाल भी भेंट नहीं किया जब हम जिंदा थे, अब शोले और कपड़े उड़ाए जा रहे हैं, अब शोले और कपड़े उड़ाए जा रहे हैं। सबको पता है कि शोले और कपड़े इसके काम के नहीं हैं, सबको पता है कि शोले और कपड़े इसके काम की नहीं हैं, मगर फिर भी बेचारे दुनियादारी निभाए जा रहे हैं, फिर भी बेचारे दुनियादारी निभाए जा रहे हैं। कभी किसी ने एक वक्त का खाना तक नहीं खिलाया, कभी किसी ने एक वक्त का खाना तक नहीं खिलाया, अब देसी घी मेरे मुँह में डाले जा रहे हैं, अब देसी घी मेरे मुँह में डाले जा रहे हैं। ज़िंदगी में एक कदम भी साथ ना चल सका कोई, ज़िंदगी में एक कदम भी साथ ना चल सका कोई, अब फूलों से सजाकर कंधे पर उठाए जा रहे हैं, अब फूलों से सजाकर कंधे पर उठाए जा रहे हैं। आज पता चला कि मौत ज़िंदगी से कितनी बेहतर है, आज पता चला कि मौत ज़िंदगी से कितनी बेहतर है। बेटे भी पराए हो गए, कविता सुनाते हैं। बेटे भी पराए हो गए, उठकर पानी तक ना पीने वाले अब अपने कपड़े खुद धोते हैं, उठकर पानी तक ना पीने वाले अब अपने कपड़े खुद धो लेते हैं। कल तक जो घर के लाडले थे, कल तक जो घर के लाडले थे, आज वो अकेले में रो लेते हैं, आज वो अकेले में रो लेते हैं। बाप के डांटने पर अम्मी से शिकायत करने वाले, बाप के डांटने पर अम्मी से शिकायत करने वाले अब ज़माने के 100 नखरे सह लेते हैं, अब ज़माने के 100 नखरे सह लेते हैं। सिर्फ बेटियां ही नहीं बेटे भी पराए होते हैं, सिर्फ बेटियां ही नहीं बेटे भी पराए होते हैं। खाने में 100 नखरे वाले अब खुद पका के कच्चा पक्का खा लेते हैं, खाने में 100 नखरे करने वाले अब खुद पका के कच्चा पक्का खा लेते हैं। और बहन को छोटी छोटी बात पर तंग करने वाले, बहन को छोटी छोटी बात पर तंग करने वाले अब बहन को याद करके रो लेते हैं, अब बहन को याद करके रो लेते हैं। अम्मी के बाजू पर सर रखकर सोने वाले, अम्मी के बाजू पर सिर रखकर सोने वाले अब बगैर बिस्तर के ही सो लेते हैं, अब बगैर बिस्तर के ही सो लेते हैं। सिर्फ बेटियां ही नहीं बेटे भी पराए होते हैं, सिर्फ बेटियां ही नहीं बेटे भी पराए होते हैं। खूबसूरत शब्द सुनाते हैं। कद्र करनी है तो जीते जी करें, कद्र करनी है तो जीते जी करें, मरने के बाद तो पराए भी रो देते हैं। कद्र करनी है तो जीते जी करें, मरने के बाद तो पराए भी रो लेते हैं। आज जिस्म में जान है तो, आज जिस्म में जान है तो देखते नहीं हैं, आज जिस्म में जान है तो देखते नहीं हैं। लोग जब रूह निकल जाएगी तो कफन हटा हटा कर देखेंगे, लोग जब रूह निकल जाएगी तो कफन हटा हटा कर देखेंगे। किसी ने क्या खूब लगा है, किसी ने क्या खूब लिखा है, वक्त निकाल कर बातें कर लिया करो अपनों से। किसी ने क्या खूब लिखा है, वक्त निकाल कर बातें कर लिया करो अपनों से। अगर अपने ही ना रहेंगे तो वक्त का क्या करोगे, अगर अपने ही ना रहेंगे तो वक्त का क्या करोगे। गुरूर किस बात का है साहिब, गुरूर किस बात का साहिब, आज मिट्टी के ऊपर तो कल मिट्टी के नीचे। गुरूर किस बात का है साहिब, आज मिट्टी के ऊपर तो कल मिट्टी के नीचे रहोगे। एक गीत सुनाते हैं। दिल है छोटा सा, छोटी सी आशा, दिल है छोटा सा, छोटी सी आशा, मस्ती भरे मन की भोली सी आशा, चांद तारों को छूने की आशा, आसमानों में उड़ने की आशा। दिल है छोटा सा, छोटी सी आशा,
मस्ती भरे मन की भोली सी आशा, चांद तारों को छूने की आशा, आसमानों में उड़ने की आशा। दिल है छोटा सा, छोटी सी आशा, महक जाऊं मैं आज तो ऐसे, फूल बगिया में महके हों जैसे। बादलों की मैं ओढ़ूं चुनरिया, झूम जाऊं मैं बन के बावरिया, अपनी चोटी में बांध लूं दुनिया। दिल है छोटा सा, छोटी सी आशा, मस्ती भरे मन की भोली सी आशा, चांद तारों को छूने की आशा, आसमानों में उड़ने की आशा। दिल है छोटा सा, छोटी सी आशा, मस्ती भरे मन की भोली सी आशा। स्वर्ग सी धरती खिल रही जैसे, मेरा मन भी तो खिल रहा वैसे। कोयल की तरह गाने की अरमा, मछली की तरह मचलूं ये अरमा। जवानी है लाई रंगीन सपना, दिल है छोटा सा, छोटी सी आशा, मस्ती भरे मन की भोली सी आशा, चांद तारों को छूने की आशा, आसमानों में उड़ने की आशा। दिल है छोटा सा, छोटी सी आशा, आसमानों में उड़ने की आशा। एक कविता सुनाते हैं मेरे पापा। दादी कहा करती थी पूजा पाठ करो, उपवास रखो, ससुराल अच्छा मिलेगा। दादी कहा करती थी पूजा पाठ करो, उपवास करो, ससुराल अच्छा मिलेगा। दादाजी कहा करते थे शांत रहो, समझदारी से काम लो, ससुराल में निभना पड़ेगा। दादाजी कहा करते थे शांत रहो, समझदारी से काम लो, ससुराल में निभना पड़ेगा। माँ कहा करती थी घर के 4 काम सीखो। माँ कहा करती थी घर के 4 काम सीखो, ससुराल में आसानी होगी। चाची कहा करती थी ऊंची आवाज़ में बात मत बोलो, ससुराल में सब नाम रखेंगे। चाची कहा करती थी ऊंची आवाज़ में मत बोलो, ससुराल में सब नाम रखेंगे। चाचा जी कहा करते थे जीन्स मत पहनो, टिकली लगाओ, चूड़ियाँ पहनो, ससुराल में ये सब नहीं चलने वाला। बुआ करती थी डांस कराटे क्यों, कढ़ाई बुनाई सीखो, ससुराल में काम आएगी। मौसी कहा करती थी किताबी कीड़ा मत बनो, 4 लोगों से उठना बैठना सीखो, ससुराल में यही करना पड़ेगा। लेकिन सिर्फ पापा ही कहा करते थे बेटा तुझे जैसा जीना है जी, मन सोक्त जी होकर जी, तुझे जो ठीक लगे पहन, जितना पढ़ना हो पढ़, चिल्ला खेल नाच बिना किसी हिचकिचाहट के, क्योंकि तू अपने हक के घर में है, क्योंकि तू अपने हक के घर में है, तू अपने मायके में है, तू अपने मायके में है। बेटी की विदाई की एक सुंदर कविता है, भावुक कविता है, इसको सुनते हैं। कन्यादान हुआ जब पूरा, कन्यादान हुआ जब पूरा, आया समय विदाई का। कन्यादान हुआ जब पूरा, आया समय विदाई का, हंसी खुशी सब काम हुआ था सारी रस्म अदाई का। हंसी खुशी सब काम हुआ था सारी रस्म अदाई का। बेटी की उस कातर स्वर ने बाबुल को झकझोर दिया, बेटी के उस कातर स्वर ने बाबुल को झकझोर दिया। पूछ रही थी पापा तुमने क्या सचमुच में छोड़ दिया, पूछ रही थी पापा तुमने क्या सचमुच में छोड़ दिया। अपने आंगन की फुलवारी मुझको सदा कहा तुमने, अपने आंगन की फुलवारी मुझको सदा कहा तुमने।
मैंने रोने को पल भर भी बिल्कुल नहीं सहा तुमने। मेरे रोने को पल भर भी बिल्कुल नहीं सहा तुमने। क्या इस आंगन के कोने में मेरा कुछ स्थान नहीं? क्या इस आंगन के कोने में मेरा कुछ स्थान नहीं? अब मेरे रोने का पापा तुमको बिल्कुल भी ध्यान नहीं। अब मेरे रोने का पापा तुमको बिल्कुल ध्यान नहीं। देखो अंतिम बार देहरी लोग मुझे पुजवाते हैं। देखो अंतिम बार देहरी लोग मुझे पुजवाते हैं। आकर के पापा क्यों इनको आप नहीं धमकाते हैं? आकर के पापा क्यों इनको आप नहीं धमकाते हैं? नहीं रोकते चाचा ताऊ भैया से भी आस नहीं। ऐसे भी क्या निष्ठुरता है कोई आता पास नहीं। ऐसे भी क्या निष्ठुरता है कोई आता पास नहीं। बेटी की बातों को सुन के पिता नहीं रह सका खड़ा। बेटी की बातों को सुन कर के पिता नहीं रह सका खड़ा। और उमड़ पड़े आंसू आँखों से आंसू बहद बादशाह दौड़ पड़ा। उमड़ पड़े आँखों से आंसू बदह बादशाह दौड़ पड़ा। और कातर बचिया सी वह बेटी लिपट पिता से रोती थी। कातर बचिया सी वह बेटी लिपट पिता से रोती थी। जैसे यादों के अक्षर वह अश्रु बिंदु से धोती थी। जैसे यादों के अक्षर वह अश्रु बिंदु से धोती थी। माँ को लगा गोद से कोई मानो सब कुछ छीन चला। माँ को लगा गोद से कोई मानो सब कुछ छीन चला। फूल सभी घर की फुलवारी से कोई ज्यों ही बीन चला। फूल सभी घर की फुलवारी से कोई ज्यों बीन चला। छोटा भाई भी कोने में बैठा बैठा सुबक रहा। छोटा भाई भी कोने में बैठा बैठा सुबक रहा। और उसको कौन करेगा चुप अब वह कोने में दुबक रहा। उसको कौन करेगा चुप अब कोने में वह दुबक रहा। बेटी के जाने पर घर ने जाने क्या क्या खोया है। बेटी के जाने पर घर ने जाने क्या क्या खोया है। कभी न रोने वाला बाप फूट फूट कर रोया है। कभी न रोने वाला बाप फूट फूट कर रोया है। एक कविता सुनाते हैं, बहू तो बहू होती है। अक्सर लोगों को कहते सुना है हमारी बहू बेटी जैसी है। अक्सर लोगों को कहते सुनता हूँ हमारी बहू तो बेटी जैसी है। क्या आपने कभी किसी को कहते सुना है कि मम्मी बिल्कुल पापा जैसी है या पापा मम्मी जैसे हैं? नहीं, क्योंकि पापा पापा होते हैं, मम्मी मम्मी होती हैं। उन्हें किसी के जैसा होने की ज़रूरत नहीं है। जब हम किसी के जैसा होना चाहते हैं तो अपने अस्तित्व पर ही प्रहार कर देते हैं। बहू बेटी जैसी होनी चाहिए, यह वाक बहू की पहचान पर प्रश्न उठाता है। क्या बहू होने से अपनी कोई खासियत नहीं है? क्या बहू होने में अपनी कोई खासियत नहीं है जो बेटी जैसा होने का प्रमाण चाहिए? बहू होना क्या इतना बुरा है? कोई यह भी क्यों कहता है हम बहू को बेटी जैसा प्यार देंगे। इसका मतलब बहू जैसा प्यार या तो होता ही नहीं है या फिर देने लायक नहीं होता। बहू बहू होती है और बेटी बेटी होती है। इसकी तुलना करना बेबुनियाद है। बेटी जन्म से घर लेती है, बहू पराए घर से आती है। अपना बचपन कहीं पीछे छोड़ आती है। वो बेटी जैसी कैसे हो सकती है और क्यों हो वो बेटी जैसी? जब वो कहते हैं कि मैं बेटी जैसी हूँ, मैंने कहा मैं बचपन से तो किसी और की बेटी थी, अब अचानक स्टेटस कैसे बदलूं? मुझे नहीं होना किसी के जैसा, मैं स्वयं ही संपूर्ण हूँ। अगर हो सके तो मेरे बुरे वक्त में साथ खड़े रहना। मेरी स्वाभाविक कमजोरियाँ पर हंसना मत। मेरे मातृत्व पर सवाल मत खड़े करना। मुझे बेटी जैसा प्यार मत देना, पर मुझे बहू का सम्मान देना, मुझे बहू का प्यार देना। मैं बहू हूँ, बहू ही रहूँगी। बेटी तो मैं किसी की सालों पहले जन्मी थी। अब यह फिर से तो अगले जन्म में ही हो पाएगा।